हेलो गाइस, आज मैं आपको इस वीडियो में कुछ एक्स्ट्रा टिप्स दूंगा जो कि एक न्यू राइडर को पता होना चाहिए। अगर आप सिटी में या हाईवे में बाइक को राइड करते हो और बाइक को राइड करते समय अगर आपके सामने कोई कार रुका हुआ है, जैसे कि मेरे सामने एक कार रुका हुआ है, तो इस कार के ज़्यादा सामने से आप ओवरटेक मत करो, ज़्यादा सामने से आप मत जाओ। क्योंकि आप अगर इस कार का ज़्यादा सामने से जाते हो और जाते समय अगर कार के अंदर से कोई डोर को ओपन करता है तो आपके बाइक के साथ डोर का एक्सीडेंट हो सकता है। इसीलिए आप कार के ज़्यादा सामने से मत जाओ। आप इतना डिस्टेंस में जा सकते हो। इस तरीके से दो ट्रकों का बीच में से कभी भी ओवरटेक करने की कोशिश मत करो। क्योंकि अगर लेफ़्ट साइड या राइट साइड, अगर लेफ़्ट साइड में कोई कार रुका होगा तो लेफ़्ट साइड का जो ट्रक है वो थोड़ा राइट साइड क्यों रहेगा, और अगर लेफ़्ट साइड वाला ट्रक राइट साइड क्यों थोड़ा आता है और उस टाइम में आप अगर ओवरटेक करने जाते हैं या करने की कोशिश करते हैं तो भी एक्सीडेंट हो सकता है। इसीलिए दो ट्रकों का या दो गाड़ी के बीच में से कभी ओवरटेक करने की कोशिश मत करो। आप इस तरीके से ओवरटेक कर सकते हो। आप अगर इस तरीके से सिटी में या हाईवे में बाइक को राइड कर रहे हो, आप स्पीड में राइड कर रहे हो और आपके सामने गड्ढा आ गया, आपको पहले दिखाई नहीं दिया, बाद में दिखाई दिया गड्ढे का ज़्यादा सामने जाके, तो उस टाइम में आप इस तरीके से गड्ढे का साइड से जाने की कोशिश मत करो। आप अगर उस टाइम में गड्ढे का साइड से जाने की कोशिश करते हो और आपका टायर अगर इस जगह में आ गया तो आप लेफ़्ट साइड की ओर गिर सकते हो। उस टाइम में आप साइड से जाने की कोशिश मत करो, आप मिडिल से जाओ, तो आप गिरोगे नहीं, गिरने का रिस्क ज़्यादा नहीं रहती है। ओके, आप अगर 100 या 110 स्पीड में बाइक को राइड कर रहे हो, उस टाइम आपके सामने टर्न आ गया, ज़्यादा टर्न नहीं है तो भी स्पीड को थोड़ा कम करो। 110 से 90-95 में लेके आओ। 110 स्पीड में ही टर्न लेने की कोशिश मत करो, इससे भी एक्सीडेंट होती है। और रोड में राइड करते समय किस रोड में कितना स्पीड लिमिट है उसके ऊपर भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं स्पीड लिमिट 30 दिया हुआ है। आप अगर 100 स्पीड में बाइक को राइड कर रहे हो और यहाँ पे आपको 30 स्पीड लिमिट दिखाई दिया, 30 स्पीड लिमिट देखने के बाद भी आप अगर 100 स्पीड में ही बाइक को राइड करते हो, स्पीड को स्लो नहीं करते हो, तो भी एक्सीडेंट हो सकता है। तो अगर आप 100 स्पीड में राइड कर रहे हो, 30 स्पीड लिमिट देखने के बाद आप 100 स्पीड से 50 या 60 स्पीड में राइड कर सकते हो। मतलब कि आप अगर 100 से स्पीड को कम ही नहीं करते हो, स्पीड लिमिट देखने के बाद भी आप स्पीड को स्लो नहीं करते हो, तो एक्सीडेंट होगा। स्पीड लिमिट दिया हुआ है, इसका मतलब यहाँ पे स्कूल या कुछ तो होगा, इसीलिए स्पीड लिमिट दिया हुआ है। और एक बात मैं आपको कहना चाहता हूँ, मैं एक वीडियो अपलोड किया था स्पीड में राइड करने से क्या होता है। तो उस वीडियो में मेरा एक फ्रेंड ने कमेंट किया था कि स्पीड में राइड करने से तो एक्सीडेंट होता है, तो स्लो राइड करने से तो एक्सीडेंट नहीं होगा। आपको मैं कहना चाहता हूँ स्लो राइड करने से भी एक्सीडेंट होता है। कैसे होता है? आप अगर इस तरीके से 40-45 स्पीड में बाइक को राइड कर रहे हो, वो भी
रोड के मिडिल से। इस तरीके से आप अगर 40-45 स्पीड में रोड के मिडिल से राइड करोगे तो एक्सीडेंट होगा ही। और आप अगर इतना कम स्पीड में राइड करते हो तो रोड का साइड से राइड करो। इस तरीके से साइड से राइड करते समय भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा पीछे से कोई गाड़ी आ रही है या नहीं आ रही है। इस तरीके से ध्यान रखना पड़ेगा पीछे से कोई गाड़ी आ रही है या नहीं आ रही है। तो गाइस, इस वीडियो में मैं आपको जितना एक्स्ट्रा टिप्स दिया, अगर आप इस टिप्स को फॉलो करके राइड करोगे तो एक्सीडेंट होने का जो रिस्क है वो बहुत ही कम हो जाएगा। इस वीडियो को देखने के लिए थैंक यू गाइस। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को भी लाइक कर दो यार। थैंक यू।